हेलो दगड़ियों। तो बसंत पंचमी के बाद तो जैसे फूलों में एक नई बहार सी आ गई है। मिनी गार्डन में खिल रहे हैं बहुत बहुत ही आजकल फूल। ये इनमें कोंपले आना शुरू हो गए हैं। तो कहते हैं ना, थोड़ा इनको वक्त दो तो फल तो ये देने ही लगते हैं। आजकल सरसों, गुलाब, मटर जो भी है सब में फूल खिलना शुरू हो गए। आजकल थोड़ा धूप बढ़ने लगती है, पौधों को गर्मी मिलने लगती है, इनकी जड़ें थोड़ा मजबूत होने लगती है। तो जितने दिन की भी आपकी मेहनत है, बसंत पंचमी के बाद ये इतने सुंदर रिजल्ट आने लगता है।